الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان أو قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اور تھوڑا تھوڑا آگے آ جائے ماشاء اللہ قریب قریب آ جائے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے اللہ ہمارے سننے کو قبول فرمائے اور ایک بات پر سب آمین کہے اللہ نے ہمیں یہاں جمع کیا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے میرے پیارو یہ بہت مبارک مہینہ اللہ نے ہم کو عطا فرمایا اور الحمدللہ یہاں جو روزہ ہے آپ سب کو معلوم ہے ایک لمبا چوڑا روزہ ہے اور اللہ کی ذات سے بہت امید ہے کہ ایسے روزے پر اللہ ثواب بھی بہت عطا کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے جو میرے راستے میں تکلیف اٹھائے گا سب سے بڑا انعام یہ ہوگا کہ مرنے سے پہلے اس کی ہدایت کا فیصلہ کروں گا اللہ یہ رمضان سے اور اس روزے کی برکت سے اللہ ہم سب کے لیے ہدایت کا فیصلہ فرمائے خیر میں تو یہ کل رات میں پہنچا اور یہ پہلی مرتبہ یہ رمضان میں آپ کے سامنے آیا ہوں اور آپ دعا کریں کہ جو باتیں ہم سنیں اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائیں سب سے پہلے میرے پیاروں میں اور آپ اس بات کو سمجھے کہ یہ مہینہ رمضان مہینہ بولو یہ مہینہ رمضان مہینہ اور جو مہینہ گیا وہ شعبان مہینہ ایک بڑی عجیب بات ہے کہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سے صحابی حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول یہ جو شعبان مہینہ آنے والا رمضان مہینہ یہ دو مہینے کی حقیقت کیا ہے ابھی جو مہینہ گیا وہ شعبان اور آنے والا مہینہ یہ رمضان جس میں ہم ہیں وہ رمضان تو حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شعبان مہینے میں پوچھا کہ یہ جو مہینہ ہے شعبان اور آنے والا رمضان مہینہ دونوں مہینے کی حقیقت کیا ہے سب سبحان اللہ کہہ دو سبحان اللہ ہمارے نبی نے اتنا پیارا جواب دیا کہ میرے دوستوں یہ جواب سمجھ میں آئے تو یہ لمبا روزہ رکھنا بھی آسان ہو جائے اتنا پیارا جواب دیا جب حضرت اسامہ نے پوچھا کہ یہ شعبان مہینہ اور یہ رمضان مہینہ دونوں مہینے کی حقیقت کیا ہے ہمارے نبی نے کیا فرمایا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبان شہری ورمضان شہر اللہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ شعبان مہینہ یہ رمضان مہینہ دونوں کی حقیقت کیا ہمارے آقا تاجدار مدینہ بولو صلی اللہ ہو ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسامہ وہ شعبان میرا مہینہ ہے رمضان اللہ کا مہینہ ہے بولو صبح شعبان محمد کا مہینہ رمضان بلند آواز سے شعبان محمد کا مہینہ رمضان اللہ کا مہینہ ارے میرے پیارو ادھر نظر کرو تو اللہ کی رحمت اور رحمانیت نظر آئے ادھر نظر کرو تو محمد رحمت عالم نظر آئے تو ہم تو کتنے خوش نصیب ہیں شعبان اور رمضان ہم اتنے خوش نصیب ہیں کہ ادھر نظر کرے تو اللہ رحمان رحیم ادھر نظر کرے تو ہمارے آقا محمد رسول اللہ رحمت للعالمین اللہ نے دو رحمتوں کے بیچ میں ہم گنہ گاروں کو رکھا ہے اس لیے امید ہے یہ دو مہینے کے صدقے اللہ تو ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے گا کوئی شاعر نے کتنے پیار سے کہا میرا خدا بھی کریم میرا رسول بھی کریم میرا خدا بھی کریم یعنی رمضان بھی کریم اور شعبان بھی کریم میرا خدا بھی کریم میرا رسول بھی کریم ہزار ہاں نعمت تھا کہ من میاں دو کریم شاعر کہتا ادھر دیکھا تو اللہ نظر آئے ادھر دیکھا تو محمد نظر آئے اور دونوں کریم ہی کریم نظر آئے ان کے بیچ میں ہم گنہگار نظر آئے تو ان دو کے صدقے اللہ نے ہم کو بھی کریم بنا دیا ہے تو بس دعا کرو کہ اللہ یہ دونوں مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھا گیا شعبان مہینہ تو کہا میرا مہینہ ہے رمضان تو کہا اللہ کا مہینہ ہے ویسے ایک بات ہے کہ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں پیران پیر عالم ربانی فیض سبحانی شیخ عبد القادر
जिलानी, ये बगदाद के जामा मस्जिद के इमाम, बोलो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, बगदाद की जामा मस्जिद के इमाम। ऐसा ही शाम का वक्त होगा, शाम का वक्त होगा और वो जा रहे तो किसी ने रास्ते में खड़े होकर उनको पूछा कि हजरत ये शाबान और रमजान का मतलब क्या होता है? इसके शाबान महीना था और रमजान महीना आने वाला, तो ये दोनों का तर्जुमा क्या होता है? शाबान और रमजान का तर्जुमा क्या होता है? अब तर्जुमा तो बहुत आसान है, लेकिन अल्लाह के वली शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया इंशाअल्लाह टुमारो, यानी मैं कल जवाब दूंगा, अभी जवाब नहीं दूंगा, कल जवाब दूंगा। तो बहुत सारे लोग थे, कहने लगे हजरत इतना आसान क्वेश्चन पूछा, इतना इजी क्वेश्चन पूछा कि शाबान का मतलब क्या, रमजान का मतलब क्या? वो तो हम सबको भी मालूम होगा भाई, शाबान का तर्जुमा क्या है, रमजान का तर्जुमा क्या। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को पूछा, आपने जवाब नहीं दिया? आपने कहा नहीं नहीं, मैं सवाल का जवाब नहीं देता, मैं कल जवाब दूंगा। मेरे दोस्तों किताबों में लिखा है कि पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को जब भी कोई सवाल पूछता, आसान सवाल हो या मुश्किल सवाल हो, आप एक ही जवाब देते, मैं कल जवाब दूंगा, कल जवाब दूंगा। किसी ने एक मर्तबा कहा हजरत आप क्यों कल जवाब देंगे, अभी क्यों जवाब नहीं देते? इसलिए बास किताबों में तो लिखा है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी वो बगदाद के वो अल्लाह के वली थे जिनको तकरीबन 5 लाख हदीसें जुबानी याद थी, बाय हार्ट 5 लाख हदीसें उनको याद थी, और कुरान पाक ऐसा पढ़ते थे, ऐसा पढ़ते थे कि फरमाते मेरी जिंदगी के 15 साल ऐसे गुजरे हैं, ईशा के बाद से मैंने तहज्जुद में कुरान पढ़ना शुरू किया और फजर की नमाज से पहले मेरा कुरान पाक खत्म हो गया। 15 साल, 15 इयर्स आपने तहज्जुद में कुरान पाक। उनको कोई भी सवाल पूछे, कल जवाब दूंगा, कल जवाब दूंगा। तो किसी ने कहा हजरत ये क्या मामला, इसने पूछा शाबान का मतलब क्या है, रमजान का मतलब क्या है, आपने कहा मैं कल जवाब दूंगा। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह रोए और रोते रोते कहा कोई भी मुझे सवाल पूछेगा, आसान पूछेगा, मुश्किल पूछेगा, मैं कल ही जवाब दूंगा, इसलिए कि मैंने अपना कायदा बनाया, मैं किसी को जवाब नहीं देता जब तक ख्वाब में अपने नबी से मशवरा नहीं कर लेता। अब मेरे प्यारों सोचो, जब उन्होंने जवाब दिया होगा तो कैसा प्यारा जवाब होगा। दूसरे दिन फजर की नमाज के बाद शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने खुद खड़े हो गए, इमाम थे, खड़े हो गए, कहा कल रात को कौन सवाल पूछ रहा था, कौन सवाल पूछ रहा था कि शाबान का तर्जुमा क्या है, रमजान का तर्जुमा क्या? तो वो जो जवान जिसने सवाल पूछा था यूं हाथ उठाकर खड़ा हो गया, कहा मैं आपको पूछ रहा था। तो क्या फरमाया, हाँ मैंने भी अपने बड़े से पूछ लिया। बोलो सुभान अल्लाह, यानी दिखती बात है, नाम तो नहीं लिया, मतलब है कि मैंने भी मेरे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लिया। तो हुजूर पाक ने फरमाया शाबान में 5 हुरूफ है और रमजान में भी 5 हुरूफ है। भाई अरबी जानने वाले समझ रहे होंगे, शाबान में शीन आइन बा अलिफ नून, इतना तो मालूम है। ऐसा मेरा मुँह देख रहे आप लोग हैं, रोजा तो मेरे को भी लगा होगा ना, आपको अकेले को थोड़ी लगा हो। शाबान में कितने हरूफ है, 5, और रमजान में भी रा मीम वाद अलिफ नून। तो दोनों में आखिर में अलिफ नून का मतलब तो एक ही बताया, लेकिन बाकी जो मतलब बताए अल्लाह की कसम ये वही बता सकता है जो सबका बड़ा होगा। हाँ हजरत पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया शाबान में 5 हुरूफ शीन आइन बा अलिफ नून और रमजान में 5 हुरूफ रा मीम वाद अलिफ नून। फरमाया शाबान में सबसे पहला शीन, शीन शीन का मतलब है ये महीना अल्लाह ने शराफत वाला महीना बनाया है। ये जो महीना गया शाबान महीना, उसमें सबसे पहले शीन, अल्लाह ने शराफत, और यकीनन शराफत वाला महीना, इसलिए कि किसी महीने के बारे में हमारे नबी ने ये नहीं कहा कि मेरा महीना है, मगर शाबान आया तो फरमाया मेरा महीना है। तो मोहम्मद शराफत वाले, तो उनका महीना भी शराफत वाला। कहा नंबर 2 आइन, आइन के माने औला, औला के माने आते बुलंदी, यानी शाबान महीना मोहम्मद का महीना है, बुलंदियों वाला महीना है। और सबसे बड़ी बुलंदी यह है कि एक रात आती है जिसे शबे बरात कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के पास से वो रात गुजर गई, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये रात में कोई इबादत करता है अल्लाह कबूल करता है, अल्लाह बंदों के तमाम गुनाहों को माफ कर देता है। तो आइन बुलंदी, और फिर बा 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 के माने बिर, अरबी में बिर के माने आते नेकी, यानी वो जो महीना शाबान गया वो नेकियों वाला महीना। हजरत जुनेद बगदादी की बात याद आ गई, अरे शाबान महीने में खूब नेकी कर ले, शाबान महीने में खूब नेकी कर ले। तो कहा रमजान का महीना, कहा शाबान महीना देने का है, रमजान महीना लेने का है। ये तो लेने का महीना है, इसलिए पहले 10 दिन आए तो रहमत ही रहमत, दूसरे 10 दिन आए मगफिरत ही मगफिरत, तीसरे 10 दिन आए तो जहन्नम से आजादी। तो शाबान में शीन शराफत वाला महीना, आइन बुलंदी वाला महीना, बा नेकी वाला महीना। अलिफ पे खास तवज्जो देना, दोनों में शाबान और रमजान में अलिफ और नून आता है। अलिफ के बारे में
शेख अब्दुल कादिर जिलानी की आंखों में आंसू थे। कहा, हमारे बड़े ने कहा, यानी अल्लाह के रसूल पाक साहब ने फरमाया, अलिफ के माने उल्फत, अलिफ के माने उल्फत, उल्फत के माने मोहब्बत। शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया, शाबान महीना, रमजान महीना, उसमें अगर हमारे दिल में उल्फत नहीं है, मोहब्बत नहीं है, हमारे दिल में वही जेलेसी है, हसद है, कीना है, कपट है, किसी से बात नहीं करना है, किसी से झगड़ा करना है, और मालूम नहीं किसका हम कीना लेके दिल में चलते हैं। फरमाया शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया कि मेरे नबी ने मुझसे कहा, उल्फत वाला महीना है, मोहब्बत वाला महीना है, अगर इसकी कदर नहीं की तो अल्लाह महीने की कोई भी इबादत को कबूल नहीं करेगा, तो उल्फत वाला महीना। और आखिर में फरमाया, नून है, नून, नून, अगर ये चारों बात आ गई, शीन में शराफत आ गई, आइन में बुलंदी आ गई, बा में नेकी आ गई, अलिफ में उल्फत और मोहब्बत आ गई, तो कहा फिक्र मत करना, नूर का मतलब है नूर खुदावंदी। अल्लाह इसी दुनिया में, अल्लाह इसी दुनिया में हमारे चेहरे को अपने नूर से मुनव्वर कर देगा। ये तो शाबान महीना और रमजान का महीना, ओहो ये तो अल्लाह का महीना भाई, शाबान महीना तो हमारे नबी का महीना, ये महीना तो अल्लाह का महीना। शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया, ओ सवाल करने वाले सुन ले, रमजान महीना ये तो डायरेक्ट हमारे नबी ने फरमाया, सबसे पहले रा, रा के माने रहमत, और ये आशरा रहमत का है, बोलो ये आशरा रहमत का। उसके बाद मीम, दूसरा आशरा मगफिरत का है, और नंबर तीन अजाद, अजाद के माने जमानत, गारंटी, यानी हमारे नबी ने गारंटी ले ली, अल्लाह की कसम आखिरी आशरा मिले अल्लाह मेरे उम्मती को जहन्नम से आजाद कर देता है। तो रमजान में रा से रहमत, मीम से मगफिरत, ज़ाद से आखिरी अशरे में जहन्नम से आजादी, और अलिफ में वही उल्फत है, वही मोहब्बत है। अगर हमारे दिलों में आज अंदर से दुश्मनी है, हाँ हम लोग मेरे प्यारो, वो तो अच्छा है कि अल्लाह ने इतना बड़ा चमड़ा रखा है, वरना हमारा दिल अगर बाहर निकाले, कितना काला दिल है, कितना काला दिल है, लोगों से जलन तो हमको है, हसद तो हमको है, कीना तो हमको है, अदावत तो हमको है, बुग्ज़ और दुश्मनी तो हमको है। अरे कितने लोग है, चार चार महीने, पांच पांच महीने, ये इससे बात नहीं करता, वो उससे बात नहीं करता, अरे भाई बात कर ले, हाँ मेरी थोड़ी मिस्टेक है, मेरी थोड़ी गलती है। रमजान और शाबान में हमारे नबी ने ये नहीं कहा कि किसकी गलती है, छोड़ दे, आगे बढ़ जा, एक बार माफी मांग ले, सामने वाला करे ना करे, मगर अल्लाह तुझे जरूर माफ कर देगा। तो रमजान में भी अलिफ है और आखिर में नून है, अल्लाह नूरे खुदावंदी अल्लाह हमारे चेहरों पर अता फरमाए। तो मेरे प्यारों ये महीना बहुत, और एक बात और बताऊं, ये जो रमजान है ना, रमजान, रमजान अगर इसको अरबी ग्रामर में आप जाओ, अरबी ग्रामर में तो रमजा युरमीज तरमीज, यानी आप अरबी ग्रामर में जाओगे तो रमजान के माने आते हैं किसी चीज को जलाना, बोलो साथ में बोलो किसी चीज को, और कैसा जलाना, कि उसका बिल्कुल राख पाउडर बना देना, और पाउडर बनाने के बाद उसको हवा में उड़ा देना, मतलब जलाना, पाउडर बनाना और हवा में। अब सवाल होता है रमजान, रमजान क्या जलाना है, क्या पाउडर बनाना है, क्या क्या हवा में उड़ाना है, तो उसके बारे में हमारे बड़ों ने कहा, अल्लाह ने इसका नाम रमजान इसलिए रखा कि जब आखिरी आशरा आता है, आखिरी आशरा आता, अल्लाह कहता मेरा बंदा तूने बहुत लंबे लंबे रोजे रखे, तूने बहुत लंबी लंबी तरावी पढ़ी, अल्लाह उस वक्त कहता मेरे इज्जत और जलाल की कसम, अब तेरे गुनाहों को जला डालूंगा, राख बना दूंगा, पाउडर बना दूंगा और हवा में उड़ा दूंगा। और मैं कहता, अल्लाह कहता होगा आ जा ईद के दिन आ जा, ऐसा आया है जैसा माँ के पेट से निकल कर अभी आया हुआ है। तो बहुत प्यारा महीना अल्लाह ने हमको दिया है, सब कदर करेंगे ना इंशाअल्लाह, ने बोलो बोलो ना, सब कदर करेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह महीने की खूब कदर करने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं आ रहा हूँ उस बात पे आ रहा हूँ कि हमको रमजान कैसे गुजारना है, भाई करेंगे ना इंशाअल्लाह। लेकिन इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनको उम्र में बरकत अता फरमाए, इमाम गजाली ने किताब लिखी है अहयाउल उलूम, पूरा नाम अहयाउल उलूमिद्दीन, लेकिन लोग अहयाउल उलूम के नाम से उसको जानते हैं। ये इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने जब किताब लिखी ना, तो कुछ लोगों ने बहुत कीचड़ उछाले, ये क्या किताब लिखने की जरूरत थी, ये क्या है, ये कौन सा वाकया, ये क्या है। मेरे प्यारो, मेरे प्यारो, जो लोग कीचड़ उछालते थे उन्होंने ख्वाब में देखा कि अल्लाह के रसूल ये किताब को पढ़ रहे हैं, अल्लाह के रसूल ये किताब को पढ़ रहे हैं, और अल्लाह के रसूल ने ख्वाब देखने वाले को कहा, यह किताब पर ऑब्जेक्शन उठाता है, एतराज उठाता है। ख्वाब में हमारे नबी ने एक कोड़ा उसके पीठ पर रखा, वो कहता है क्या, बल्कि कफनाने वाले, दफनाने वाले कहते वो कोड़े का निशान आखिर तक बदन पर बाकी रहा था। तो वो किताब से मैं आपको एक वाकया सुना रहा हूँ, कितनी प्यारी किताब होगी। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि महल्ला मुसलमानों का, बोलो महल्ला
سارے مسلمان روزہ رکھے, وہ اس زمانے کی بات ہے, بچے بچے بھی روزہ رکھے, سب روزہ رکھے, بالکل عصر کا وقت ہے اور عصر کی نماز ہو گئی ہے اور بہت سارے مسلمان بچے ایسے مسجد کے باہر بیٹھے. اب ظاہری بات ہے بچہ روزہ رکھے گا, ارے ہم لوگوں کا عصر میں کیا حال ہو گیا, دیکھو نا دکھ ہی رہا ہے نا سب کا حال, دکھ ہی رہا ہے نا کیسے کیسے بیٹھے ہیں. ہاں ہنساؤ تو ہنسنا بھی بھاری پڑتا ہے, صحیح میں رونا تو دور کی بات ہے ہنسنا بھی بھاری پڑتا. تو ہم سب بیٹھے تو وہ تو بچے لوگ تھے, بچے چھوٹے چھوٹے بچے, وہ مسجد کے باہر اثر پڑ کے ہاں سب بیٹھے ہیں اور سب روزے میں ہیں. اس مسلمان کے محلے میں ایک یہودی کا گھر ہے, ایک یہودی کا گھر ہے, اس کا بچہ باہر آیا اور ہاتھ میں بنانا لے کر آیا. بھائی اس کا تو کوئی روزہ روزہ نہیں تھا, آیا اور سارے بچے بیٹھے تھے اس کے بیچ میں, اس نے بنانا کھانا شروع کیا یا کوئی بھی فروٹ کھانا شروع کیا. اب وہ یہودی جو باپ ہے وہ اپنے کام سے واپس آیا, آیا تو اس نے دیکھا کہ وہ سارے بچے مسلمان کے روزے میں اور کیسے بیچارے مرجائے ہوئے بیٹھے, اور یہ میرا بیٹا اس کو شرم نہیں آتی, کم از کم یہ روزے, یا ہم یہودی ہے ہم روزے کو نہیں مانتے مگر کم از کم ان کا تو خیال کرتا. اس نے آ کر وہ جو بنانا کھاتا تھا اس کو کھینچ لیا اور پھینک دیا اور بچے کو تماچا مارا اور گھر میں بھیجا اور کہا سمجھ میں نہیں آتا, سارے بچوں نے روزہ رکھا ہم روزہ نہیں رکھتے, مگر ان کے سامنے کھانا تو نہیں چاہیے, ہاں جب یہ لوگ روزہ افطار کرے تب کھائے تو کوئی حرج نہیں. یہ سارے بیچارے بھوکے بچے ان کے بیچ میں تم یہ اپنا بنانا لے کے چلے گئے. خیر معاملہ ختم ہوا, بچے کو تو مارا, بچہ گھر چلا گیا روتا روتا. ایک زمانے کے بعد وہ یہودی کا انتقال ہوا. امام غزالی لکھتے ہیں کہ اس زمانے کے اللہ کا ولی خواب میں دیکھ رہا ہے کہ وہ یہودی جنت میں گھوم رہا ہے, وہ یہودی جنت, تو اللہ کے ولی کو بڑا تعجب ہوا, یہودی یہ جنت میں کیسا. بھائی ہمارا تو عقیدہ ہے جنت میں کون جائے گا, ارے بولو نا زور سے بولو نا بھائی, نہیں نہیں روزہ نہیں ٹوٹے گا, زور سے بولیں گے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا, بولو نا, ورنہ ٹوٹنے والا ہوتا تو میرا کب کا ٹوٹ گیا ہوتا. بولو نا جنت میں کون جائیں گے. اللہ نے کہا نا, اللہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عن ذلک لمن خشی ربہ. اللہ نے خاص کر دیا جنت تو صرف ایمان والا کلمہ والا اسی کی جنت ہے, اچھے اعمال کرنے والا اس کی جنت. تو وہ اللہ کے ولی نے کہا یہ تو یہودی مرا اور اس کی تو کفن دفن سب یہودی کے طریقے پر ہوا, یہ جنت میں کیسے. تو اللہ کے ولی نے خواب میں پوچھا, ارے اللہ کا بندہ تو یہودی تھا, تیرا مرنا یہودی کے طریقے پر, تیرا کفن دفن یہودی کے طریقے پر, تو جنت میں کیسے آ گیا. تو کیا کہتا یہودی, کیا کہتا, ہاں دنیا سمجھتی میں یہودی تھا, تم کو نہیں معلوم مرنے سے دو منٹ پہلے کسی نے نہیں پیدا کرنے والے اللہ نے مجھے کلمہ پڑھایا ہے. دو منٹ پہلے, مرنے سے دو منٹ پہلے کسی نے نہیں پڑھایا, اللہ نے مجھے کلمہ پڑھا. تو وہ اللہ کے ولی کہتے کیوں اللہ نے تجھے کلمہ کیوں پڑھایا, پوری زندگی یہودیت میں گزارا, تیری بیوی یہودیہ, تیرے بچے یہودی, تیرا کفن دفن یہودی, پھر اللہ نے دو منٹ پہلے کلمہ کیوں پڑھایا. تو وہ یہودی کہتا اللہ کے ولی کو خواب میں کہتا اللہ نے مجھے کلمہ پڑھایا, تو میں نے خود اللہ کو پوچھا اللہ یہ کلمہ تو نے کیوں پڑھایا. اللہ نے کہا اے میرے بندے تو نے میرا مہینہ رمضان کی قدر کی, تو نے جو میرا مہینہ تھا رمضان کی قدر کی, بچے کے منہ پہ تماچا مار کے تو نے وہ فروٹ کو پھینک دیا, بچے کو گھر میں بھیجا, تو نے میرے مہینے کی قدر کی, اور جو میرے مہینے کی قدر کرتا ہے موت سے پہلے اس کو ایمان سے مالا مال کر دیتا. تو میرے پیارو یہ واقعہ لکھنے کے بعد امام غزالی نے بہت اچھی بات لکھی ہے, ایک یہودی ہے اللہ کے سامنے جھکنے والا نہیں, ہمارے نبی کو نبی ماننے والا نہیں, ہمارے قرآن کو قرآن ماننے والا نہیں, لیکن رمضان کی عزت, رمضان کا احترام, رمضان کا رسپیکٹ, تو دو منٹ پہلے اللہ کلمہ دیتا ہے. امام غزالی لکھتے ہیں اگر ایک غیر رمضان کی قدر کرتا ہے اللہ اس کو کلمے کی دولت سے مالا مال کرتا ہے, لیکن اگر کوئی اپنا رمضان کی توہین کرتا ہے, ہم لوگ روزہ کتنے نہیں رکھنا, بہت لمبا روزہ نہیں رکھنا. اور میرے پیارو رمضان کا روزہ رکھتے بھی ہے کیا معلوم اللہ قبول کر رہا کہ نہیں کر رہا روزہ. رمضان تراویح, رمضان میں سب سے بڑی اگر کوئی چیز ہے تو سام رمضانہ او قام رمضانہ, دن میں روزہ اور رات کو تراویح, عید کا چاند نظر آئے گا, عید کا چاند نظر آئے گا. پھر کوئی روزہ رکھتا,
अरे फिर कोई रोज़ा रखता फर्ज रोज़ा नहीं, कोई तरावी पढ़ता? बल्कि आपके यहाँ तो चांद का मामला है, वरना हमारे यहाँ तो जब रात तरावी होती है और चांद भी दिखने वाला होता है तो तरावी भी होती जाती है और चांद की खबर भी मालूम करते हैं। और जहाँ भले 8 रकात तरावी की हुई हो, 10 रकात हो गए हो, खबर मिली चांद, ईद का चांद, बस इमाम साहब तरावी बंद। मालूम हुआ कि स्पेशलिटी ऑफ रमजान है रोज़ा और तरावी। और हम लोग तरावी, मैंने बहुत लोगों को देखा तरावी में, पहले दिन तो मस्जिद पैक ऐसा लगता हो इनकलाब आ गया बर्तानिया में, दूसरे दिन थोड़े कम, तीसरे दिन और कम, और जितने यंगस्टर से वो कम होते जाते कम, मैं आपको इंडिया की बात करूँ, कम होते जाते कम। अब कब आएगा मालूम? 27th। क्यों? ऐसा लगता कुरान ख़त्म कराने हजरत को बुलाए क्या मेरे दोस्तों? कितने गए यहाँ, यहाँ की बात नहीं करता, हमारे इंडिया की बात करो, हमारे इंडिया में कितने ऐसे, मैंने अभी उनको कहा सूरत में, मैंने कहा वो जब तरावी होती होगी ना तो इमाम साहब पढ़ रहा है और वो जानबूझ के घूम रहा है, उसको प्यास नहीं लगी तो भी पानी पी रहा है, उसको पेशाब करने नहीं जाना तो भी पेशाब करने जा रहा है, और वो यूं घूमता और इमाम साहब तो फुल स्पीड में चलता रहता, जब वो इस पर आएगा ना या अलमून मालूम है, अब रुकू में जाएगा, दौड़ता दौड़ता आया। तो जब तक इमाम कुरान पढ़ता था क्या तेरे पेट में दुख रहा था? तेरे को कोई एलर्जी थी? कोई प्रॉब्लम हो गया था? मेरे प्यारो, इमाम गजाली की बात समझ में आती है, गैर रमज़ान की कदर करे अल्लाह, मौत के वक्त कलमा देवे, कहीं हम जो रमज़ान वाले हैं ना कदरी करे अल्लाह, ना करे कि मौत के वक्त कलमा छीन लेवे। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। तो रमज़ान महीना बहुत प्यारा महीना, सुभान अल्लाह, बोलो रमज़ान महीना हमारी मगफिरत का महीना, साथ में बोलो हमारी मगफिरत का महीना। अरे हमारे नबी ने कह दिया, ऐलान कर दिया, قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اوله رحمه واوسطه مغفره واخره عتق من النار। हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद रसूल अल्लाह صلى الله عليه وسلم ने फरमाया, रमजान के 10 दिन आ गए, अल्लाह ने रहमत रहमत निछावर कर दी, अरे दूसरे 10 दिन आ गए, अल्लाह ने मगफिरत के परवाने तकसीम कर दिए, आखिरी 10 दिन आ गए, हमारे नबी ने फरमाया, अल्लाह की कसम, अल्लाह ने मेरे हर उम्मती को जहन्नम से आजाद कर दिया। तो बहुत प्यारा महीना, बोलो ना बहुत। अरे एक अजीब बात बताओ मेरे दोस्तों, अगर रमजान में हमारी मगफिरत नहीं होवे तो कब होगी फिर? नहीं मेरे दोस्तों, अल्लाह फिर बेहतर जाने, बाकी रूल रेगुलेशन खत्म। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, सब माशाल्लाह बैठे, ये हमारे नबी ने बद्दुआ की कभी? अरे जोर से बोलो ना, हाँ या नहीं? हमारे नबी ने बद्दुआ की नहीं? इंसान को नहीं, जिन्नात नहीं, हमारे नबी ने किसी को बद्दुआ नहीं दी, किसी को नहीं, अल्लाह की कसम हमारे नबी बद्दुआ नहीं दे रहे। लेकिन इतना ज़रूर आपको मानना पड़ेगा कि बद्दुआ पर आमीन कही है हमारे नबी ने, बद्दुआ तो नहीं दी मगर बद्दुआ पर हमारे नबी ने बद्दुआ दे रहे हज़रत जिब्राइल, आमीन कह रहे मोहम्मद रसूलुल्लाह, बद्दुआ वो दे रहे जिनसे बढ़ के कोई फरिश्ता नहीं, आमीन वो कह रहा जिससे बढ़कर कोई नबी नहीं है। तो बात तो मतलब है कि मुकम्मल हो ही गई। अरे बोलो ना बात तो, ये बात में अब कोई शक कोई शुबा कुछ नहीं, हाँ हमारे नबी ने आमीन का, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की, बर्बाद हो जाए, बर्बाद हो जाए, हलाक हो जाए, तबाह हो जाए वो मुसलमान, हम लोग जिसे रमजान का महीना मिले और फिर भी उसकी मगफिरत ना होए, हमारे नबी ने उस पर कह दिया आमीन। मेरे दोस्तों इससे बढ़कर अब कोई गारंटी नहीं चाहिए, जो हमारे नबी ने कह दिया बात खत्म हो जाती है। इसलिए मेरे प्यारो अब मैं आ रहा हूँ, समझो बयान अभी शुरू हो रहा है, तो अभी तो क्या हुआ आप जानो क्या हुआ अभी तक। अब मैं आ रहा हूँ बयान पर, ख़ास बयान पर आ रहा हूँ मेरे प्यारों। तीन किस्म के, देखो ऐसे तो बहुत है लेकिन जो आम है उसको मैं बयान कर रहा हूँ, तीन किस्म के गुनहगार, साथ में बोलोगे तो अच्छा लगेगा, कितने? हाँ अब मालूम नहीं मैं तीन तक पहुँच पाऊँगा नहीं पहुँच पाऊँगा, नहीं पहुँचूँगा तो आइंदा कभी बात करेंगे इंशाल्लाह, अभी तो ब्लैकबर्न में आना ही है ना, यहाँ तो आवे तो टिकट तो वसूल हो जाता है। अच्छा हुआ वो तो टिकट वाला बेचारा चुपचाप बैठे रहता है, नहीं मौना अहमद बैठा ये देखो शेरे बबर जैसा छलांग लगाने के लिए। दुआ करो अल्लाह हम सबके जमा होने को कबूल फरमाए। तीन किस्म के, बोलो कितने? तीन किस्म के गुनहगार ऐसे हैं जिनके बारे में हमारे नबी ने, और एक रिवायत के मुताबिक हमारे नबी ने कसम खा के फरमाया, हालांकि हमारे नबी को कसम खाने की ज़रूरत? अरे बोलो ना साथ में, बोलो ना हमारे नबी को कसम खाने की ज़रूरत? कसम कौन खावे? हम लोग खावे। भाई कोई मेरे को बोले कि मेरा 1000 पाउंड तूने ले लिया, मैं कहूँ नहीं नहीं मैंने नहीं लिया, तो कहता नहीं नहीं मेरे को मालूम है तूने ही मेरा 1000 पाउंड लिया। अब मैं कहूँगा अल्लाह की कसम मैंने
نہیں تو قسم کھانے کی تو ہم کو ضرورت پڑے. نبی تو وہ تھے زمین پہ بولتے تھے, اللہ آسمان پر فیصلہ کرتا تھا. ارے بولو نا, ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی؟ تو آواز نہیں آ رہی, طرح بلند آواز سے بول دو نا, بہت پیارا مہینہ. ساتھ میں بولو نا, ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی؟ کہاں پورا مجمع کہتے نا, ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا. زور سے زور سے, اللہ روزہ قبول کرے گا. نہیں بولو, ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا, ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی, ہمارے پیغمبر سے بڑھ کر کوئی پیغمبر. ارے ہمارا نبی وہ نبی, بولو سبحان اللہ, بولو ہمارا نبی وہ نبی, وہ نبی وہ نبی. انگلی مبارک سے اشارہ کرے, چاند کے دو ٹکڑے ہو جائے. ہمارا نبی وہ نبی, سبحان اللہ, بول دو سبحان. ہمارا نبی وہ نبی, وہ نبی وہ نبی. صدیق اکبر ایمان لائے, محبت سے دیکھے. ہمارے نبی, ہمارے نبی نے محبت سے دیکھا. اللہ نے ابو بکر کو قیامت تک کے لیے صدیق بنا دیا. ہمارے نبی نے محبت سے عمر کو دیکھا, اللہ نے فاروق بنا دیا. ہمارے نبی نے محبت سے عثمان کو دیکھا, اللہ نے ذوالنورین بنا دیا. ہمارے نبی نے محبت سے علی کو دیکھا, اللہ نے شیر خدا بنا دیا. ارے ہمارے نبی نے کالے کلوٹے غلام بلال کو سینے سے لگایا, اللہ نے جنت کا ٹھیکیدار بنا دیا. ہمارے نبی وہ نبی, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی وہ نبی, معراج پہ جائے تو نبیوں سے ملاقات کرے, بولو سبحان اللہ. سارے نبی ہمارے نبی کا استقبال کرے, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی سدرۃ المنتہا پر جائے, ارے ہمارے نبی عرش معلا پر, وہ مقام پر جائے جہاں جبرائیل کہے آپ ہی پہلے ہیں اور آپ ہی آخر ہیں. اول بھی آپ اور بولو آخر بھی آپ. آپ سے پہلے یہاں کوئی آیا نہیں, آپ کے بعد کوئی. یہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ. آپ کو قسم کھانے کی ضرورت نہیں, آپ سے بڑا سچا صادق اور مصدوق نہ کوئی تھا اور نہ کوئی. اللہ نے کہہ دیا, میرے ساتھ میں پڑھو نا پورا مجمع. اللہ نے فرما دیا, وَالنَّجْمِ اِذَا غَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا, میرا محبوب کہتا جا, بولتا جا, فرماتا جا, زبان تیری ہوگی, کلام اللہ کا ہوگا. تو میرے پیارو اب آ جاؤ, بہت اہم ٹاپک پہ آ جاؤ. تین قسم کے گنہ گار ایسے ہیں, لاکھ چاہے گا مگر ہمارے نبی نے قسم کھا کے کہہ دیا, تین قسم کے گنہ گار ایسے ہیں جن کی مغفرت نہ تو شب برات میں ہوئی, وہ پندرہویں شعبان مغفرت نہیں ہوئی, رمضان کی راتوں میں بھی اس کی مغفرت نہیں ہوگی. اور ہمارے نبی نے قسم کھا کر کہا کہ شب قدر جو بڑی رات آئے گی اس میں بھی مغفرت نہیں ہوگی. اور اس سے بڑھ کر کیا ہوگا کہ ہمارے نبی فرماتے, ہمارے نبی فرماتے عید کی رات میں تو اللہ قسم کھا کھا کے مغفرت کرتا ہے, مگر تین قسم کے گنہ گار کی مغفرت اس رات میں بھی نہیں ہوگی. تو وہ کون ہے میرے پیارو, کون ہے؟ کہیں ہم لوگ تو اس میں نہیں ہیں, اور اگر ہے تو اپنے آپ کو باہر نکالو. اور اتنا لمبا روزہ, ہاں 20 hours 19 hours روزہ کیا کام کا؟ یہ تراویح, اس لیے یہ تین قسم کے گناہوں سے اپنے آپ کو نکالو, جس میں سب سے بڑا گناہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ سب کو معاف کرے گا, اللہ سب کو معاف کرے گا, مگر جو اللہ کو چھوڑ کر اوروں سے مانگتا ہوگا بڑی بڑی راتوں میں بھی اس کی مغفرت نہیں ہوگی. جس نے اللہ سے نہیں مانگا, بھائی حالات تو سب پہ آتے, حالات سب پہ آتے, میرے پر آتے, آپ پر آتے, بھائی ہمارا فریضہ ہے, کس سے مانگنے کا؟ نہیں نہیں آواز دو نا, آواز دو ساتھ میں, کس سے مانگنے کا؟ ٹھیک ہے بھائی, میرے کو اگر کبھی قرض کی ضرورت پڑی, میں نے کسی سے مانگا, میں نے قرض دیا یا قرض لیا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرض مانگا اور ہمارے نبی نے قرض دیا, لیکن توحید, اصل توحید یہ ہے جو آج ہم تو سمجھتے غیروں کے پاس نہیں ہے, ہمارے پاس بھی نہیں ہے. اصل توحید یہ ہے, پہلے اللہ سے مانگنا, اس کے بعد میں اللہ جو دماغ میں بات ڈالے تو لوگوں سے مانگنا. پہلے کس سے مانگنا؟ اللہ کو چھوڑ کر پہلے غیر اللہ سے مانگنا, اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے مانگنا, بڑی راتوں میں بھی اس کی مغفرت نہیں ہوتی. اس لیے میرے پیارو ہاتھ سے طے کرو کس سے مانگو گے. اور بہت افسوس کے ساتھ میرے کو بولنا پڑتا ہے, بہت افسوس کے ساتھ بولنا پڑتا, ہم کتنے کتنے دن ہو جاتے, ہم کب اللہ سے مانگتے؟ ہمارا اللہ سے مانگنے کا ٹائم کب ہے بھائی؟ نوکری کی ضرورت ہے, جاب کی ضرورت ہے, ادھر انٹرویو کی ضرورت ہے, ادھر انٹرویو کی ضرورت, سب کام کر رہا ہے, سارے پروسیجرز پورے کر رہا ہے, سارے ڈاکیومنٹ پورے کرتا, مگر دو رکعت پڑھ کے اللہ کو نہیں بولتا.
भाई सर में दर्द हुआ, पाँव में दर्द हुआ, हाथ में दर्द हुआ, सारे डॉक्टर के पास गया, ये डॉक्टर से काम नहीं तो दूसरा, मैं मना नहीं करता, जा भाई इलाज करना है सारे डॉक्टरों के पास जा, अरे जॉब के लिए इंटरव्यू देना है तो सारी फॉर्मेलिटीज पूरी कर, मगर क्या दो रकात पढ़ के अल्लाह को नहीं बोल सकता? हम में से कौन ऐसा है? हालांकि हदीस पाक में लिखा, हदीस पाक में बिल्कुल साफ शब्दों में लिखा कि दो रकात नमाज पढ़ ले और उसके बाद में अल्लाह से मांग ले, अल्लाह तेरी हर जरूरत को पूरा करेगा। कौन कौन तैयार है भाई आज से किससे मांगने का? नहीं, साथ में बोलो किससे मांगने का? अल्लाह से। भाई तैयार हो ना? अल्लाह से। सबसे बड़ी चीज ये, अगर हमारे दिल में तौहीद की कमी आई, थोड़ा भी फर्क आ गया, अल्लाह तबारक व ताला हमारे गुनाहों को माफ नहीं करेगा, अल्लाह माफ नहीं करेगा। मेरे दोस्तों, बड़ी बड़ी रातों में हमारी मगफिरत नहीं होगी। इसलिए एक बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे हैं, शायद आपने नाम सुना होगा, इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह। नाम सुना? इमाम आसिम, ये जो कुरान पाक हम पढ़ते हैं ना, तो ये तजवीद के इमाम इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी किरात को लेकर हम पढ़ते हैं, इमाम आसिम रहमतुल्लाह, इनका पूरा नाम है इमाम आसिम बिन अबिन नजवद रहमतुल्लाह अलैह। सिर्फ आप इतना याद रखो, इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह बहुत गरीब थे और घर में ऐसे हालात आ गए कि खाने के लाले पड़े, बीवी परेशान, बच्चे परेशान। वो इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह, सुनना, इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह वो गए, किसी के पास गए होंगे, किसी से कहा होगा मेरे घर में बहुत परेशानी है, मेरे को दे दे, तो उसने कुछ मना कर दिया, फिर दूसरे के पास गए उसने मना कर दिया, तीसरे के पास गए उसने मना कर दिया। इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह खुद हाफिज थे, कारी थे, आलिम थे, मुफ्ती थे और बहुत बड़े किरात के इमाम थे। सोचने लगे, मैं क्यों ये बेवकूफी करता, मैं क्यों लोगों के दरवाजे पे जाता। वो रात का सन्नाटा था, ईशा के बाद का वक्त था, इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद में आ गए, मस्जिद के कोने में बैठे, और मेरे दोस्तों हमारी तरह दुआ नहीं मांगी 5 मिनट वाली या 10 मिनट वाली, वो इमाम आसिम दरवाजे पर पड़ गए और रोते रोते कहा, अल्लाह अब मर तो सकता मगर किसी और के दरवाजे पर नहीं जाऊंगा, मांगूंगा तो तेरे ही दरवाजे से लेकर जाऊंगा। और वो इमाम आसिम मालूम नहीं रात को कितने घंटे रोए और क्या दुआ पड़ी, वो भी किताबों में लिखा, हम भी याद करेंगे इंशाल्लाह, मेरे बोलो ने याद करेंगे इंशाल्लाह। क्या दुआ पड़ी? इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह ने दोनों हाथ उठाकर, वो उनका रोना होगा, कैसा रोना होगा कि जमीन पर भी आंसू के कतरे टपक रहे और दुआ मांग रहे, या मुसब्बिबल असबाब, या मुफत्तिहल अबवाब, या सामियाल अस्वात, या मुजीबद दावात, अल्लाहुम्मा अकफिनी बिहलालिक अन हरामिक वाग्निनी बिफज्लिक अम्मन सिवाक। ये रात इमाम आसिम दुआ मांग रहे, ए मुसब्बिब असबाब, ए दरवाजों का खोलने वाला, ए दुआओं का सुनने वाला, ए गुनहगारों के गुनहगार जब हाथ फैलाए तो माफ करने वाला, ए ए ए अल्लाह हलाल मांगने के वास्ते तेरे दरवाजे पर आया, अल्लाह इतना दे दे किसी से मांगना ना पड़े। वो इमाम आसिम मांग रहे थे, आज भी किताबों में लिखा, वो तो दुआ मांग रहे, रो रहे, अचानक धाड़ से आवाज आई, ऐसी आवाज है जैसे दीवार टूट के गिरी हो। तो इमाम आसिम ने जल्दी से अपना हाथ रखा और यूं देखने लगे कौन है, देखा तो अपने सामने इतना बड़ा एक बैग रखा हुआ, इतना तो समझे किसी का बैग होगा। कहा भाई किसका बैग है, भाई किसका बैग है, किसका बैग है, लेकिन कोई आवाज नहीं आई। तो ये बैग ऑटोमेटिक खुला, बोले ऑटोमेटिक खुला, 800 दीनार रखे हुए थे, 800 सोने के दीनार और एक कीमती पत्थर बीच में रखा हुआ था। इमाम आसिम फिर वो उस जमाने में जैसे भी चिराग विराग जलाना जलाया और कहा, अरे भाई कौन है, कौन है, किसका ये अमानत लेके जा भाई, ये किसकी अमानत है, मैंने अल्लाह से हलाल मांगा है, ये किसकी अमानत है, गैब से अल्लाह की आवाज आई, इधर उधर क्यों देखता, जिससे मांगा उसी ने तुझे पहुंचा दिया है। लिखा है इमाम आसिम ने पूरी जिंदगी कुरान और हदीस की खिदमत की मगर किसी से कभी कुछ नहीं मांगा, उसी जिंदगी से उनकी नस्लो नस्ल ने काम किया है। मेरे प्यारो, ये देने वाला कौन? मैंने साथ में देने वाला, और मैंने दुआ भी बता दी आपको, वो जो दुआ मांगी थी उन्होंने, खरे याद है, भूल गए दुआ, याद रहेगी ना इंशाअल्लाह। क्या दुआ मांगी? या मुसब्बिबल असबाब, या मुफत्तिहल अबवाब, या सामियाल अस्वात, या मुजीबद दावात, अल्लाहुम्मा अकफिनी बिहलालिक अन हरामिक वाग्निनी बिफज्लिक अम्मन सिवाक। मांगेंगे हम लोग भी ये दुआ मांगेंगे, गिरेगा बैग, गिरेगा। अरे बोलो ना, हाँ या नहीं? अरे जो अल्लाह उनको दे सकता है वो अल्लाह हमको भी दे सकता है ना। मेरे को एक भाई ने पूछा, मौलाना आपने बयान, मैंने वहाँ इंडिया में बयान किया होगा, तो कहा आपने वो जो दुआ बताया ना, मैंने तो उसको बराबर फिर कैसेट में से सुना, याद कर लिया, लेकिन अभी तक बैग गिरा नहीं है, अभी तक बैग गिरा। उस पर मैंने एक वाक्य सुना है, वो सुनाऊँ आपको? सुनाऊँ भाई? पढ़ेंगे तो गिरेगा तो ज़रूर, इसलिए कि जो खुदा इमाम आसिम का वो खुदा हमारा भी है, लेकिन इसमें एक कंडीशन है, सुनाऊँ आपको?
रहा या नहीं? बोले अहमद 20 साल हो गए, 20-21 साल हो गए ना। बोली शोएब ऐसा का ऐसा ही मामला है भाई, अब तो बोलने को भी शर्म आती कि बीवी से डरता है, इसका तो 21 साल में मेरे को भी एक्सपीरियंस हो गया है। माशाल्लाह मैं घर पे जाता हूँ ना, हमारा मौली अहमद नज़ीर भाई, किसी को क्या बोलूँ भाई, सब कौवा हर जगह काला ही होता, हमारे पठान साहब को छोड़ के सब, अल्लाह इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। खैर मैं एक बात आपसे कहूँगा, वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम अभी शुरू में मैंने लिया ना, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, वो एक मरतबा कुछ जवान उनके पास जमा हो गए और कहा, हज़रत आपको इसमें आज़म मालूम है? इसमें आज़म समझते हो? इसमें आज़म यानि अल्लाह के नामों में एक नाम अल्लाह ने छुपा के रखा है, वो नाम अगर किसी को मिल जाए तो किताबों में लिखा है वो नाम के बाद तुम अगर आवाज़ दोगे तो चांद भी तुम्हारी हथेली पर आ जाएगा। इसको कहते हैं इसमें आज़म। वो बुज़ुर्गों को मालूम होता, अल्लाह के वलियों को मालूम होता वो क्या इसमें आज़म है। तो एक मरतबा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 89-90 यानी बड़ी उम्र हो गई, और किसी ने आकर बहुत सारे जवान जमा हुए, कहा हज़रत हमको मालूम है इसमें आज़म आपके पास है, इसमें आज़म। तो हज़रत ने क्या फरमाया, भाई इसमें आज़म मत ढूंढो, पहले 5 वक्त की नमाज़ पढ़ो, जरा 5 वक्त की नमाज पढ़ो, कुरान पढ़ो, इसमें आज़म। कहा नहीं हजरत, लेकिन आपको मालूम है, दे दो ना आपका क्या जाएगा, हम इसमें आज़म से आ रहे, अपनी दुनिया भी बनेगी, दीन भी बनेगा, अरे पूरे बगदाद के बादशाह बनेंगे, जब चांद उतर के आसमान से चांद उतर कर हथेली पर आ सकता तो क्या दुनिया नहीं आएगी। हजरत ने बहुत समझाया था लेकिन कोई मानने को, सारे जवानों ने कहा हजरत आपका घर छोड़ेंगे नहीं, पहले आप हमको बता दो ना इसमें आज़म क्या है, बता दो ना। हजरत ने देखा कि जाते नहीं और इसमें आज़म लेके आपको भी चाहिए, इफ्तारी के बाद चलेगा इसमें आज़म, इसमें आज़म। वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, जब देखा कि कोई, कहा चलो मेरे साथ में चलो, चलो सब मेरे साथ में चलो। अब सब जवान खुश कि हजरत हमको लेके जा रहे कहीं ना कहीं लेके जाकर, अब ले गए सीधे दरिया किनारे के पास ले गए। अब वो दरिया तो दरिया होता, आपने देखा होगा समंदर दरिया, वो मौजे मारता हुआ दरिया, मौजे थपेड़े मारता हुआ दरिया। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, आ जाओ सारे जवान आ जाओ, अब मैं इसमें आज़म का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अरे सब तैयार है, कोई उस जमाने में जो भी लिखने का होगा, कोई चमड़े का टुकड़ा, कोई कागज तैयार, कि जो बताया हमको फौरन लिखना है। तो कहा ये सब क्या कर रहे हो? कहा आप जो इसमें आज़म बता, कहा इतना बड़ा थोड़ी है कि लिखने की जरूरत पड़े। तो क्या इसमें आज़म क्या है? तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया अल्लाह। बोलो क्या फरमाया? अल्लाह। ये तो सब जवानों ने कहा हमको उल्लू बनाते हैं, यहाँ वहां से यहां तक लाए, अल्लाह तो हमको भी मालूम है, हम तो हर दुआ में या अल्लाह बोलते हैं, तो अभी तो कुछ भी हुआ नहीं है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अल्लाह के वली जलाल में आए, वो समंदर का पानी बह रहा है, थपेड़े मार रहा, बस आपने फरमाया अल्लाह, रुक जा, पूरा समंदर का पानी ठहर गया। कहा देखो ये इसमें आज़म है, कहा ये इसमें आज़म है कि जो निज़ाम था, निज़ाम कायनात था, समंदर का पानी का बहना, ये उसकी असलियत है, उसकी मादियत है, उसको हमने रोक दिया। अब सारे जवान आंखें फाड़ के देखते, कहा अभी उसी अल्लाह का नाम लूंगा फिर बहता हो जाएगा, कहा अल्लाह, फिर बहता हो गया पानी। तो सब जवान कहने लगे ये बात तो समझ में आ गई कि इसमें आज़म तो अल्लाह, ये आपको भी समझ में आ गया, मेरे को भी आ गया, तो फिर काय को आता नहीं भाई हम जब मांग। तो सबने पूछा हजरत ये जब इसमें आज़म है तो हम तो अल्लाह कह के मांगते कुछ भी नहीं मिलता, क्या फरमाया? शेख अब्दुल कादिर जिलानी की आंखों में आंसू थे, अपने दिल पर यूं हाथ रखा, अपने दिल पे हाथ रखा और कहा अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, इसमें आज़म अल्लाह ही है, मगर मुझे मिला और आपको न मिला, इसलिए कि मैंने उस दिल से अल्लाह कहा है जिस दिल में अल्लाह के सिवा कोई आता ही नहीं है। मतलब वो दिल हो जिसमें अल्लाह के सिवा हमारे दिल में, इतना बड़ा डबला लेके घूमते हो ना आप लोग, क्या मोबाइल उसके आने के बाद सिर्फ कहाँ अल्लाह। आप सिर्फ इतना अंदाजा लगाओ कि मोबाइल पर जितनी देर बात करता हूँ क्या अपने परवरदिगार से उतनी बात करता हूँ? हाँ, फेसबुक पे जाता, व्हाट्सएप पे जाता, हजारों खुराफात। अभी एक भाई मेरे पास आया इंडिया में, मेरे को कहता मौलाना ये व्हाट्सएप पे बहुत नंगापना हो रहा है, ये फेसबुक पे बहुत नंगापना हो रहा है, ये नेट पे बहुत नंगापना हो रहा है, मुफ्तियाने किराम को चाहिए कि फतवा दे दो कि ये हराम है। मैंने कहा ऐसा कैसा हराम का फतवा दे देवे भाई, इतने बड़े बड़े मुफ्तियाने किराम बैठे हैं। लेकिन एक बात मैंने कहा समझ में आ रही है, एक बात समझ में आ रही है कि जब इस्लाम में शराब और जुआ हराम हुआ कि नहीं हुआ? नहीं, शराब और जुआ, हाँ ये गैम्बलिंग, ये हराम हुआ, बोलो हराम हुआ ना, हराम हुआ। तो उसके हराम होने की वजह क्या? इसलिए कि साहबे किराम आए
और आकर कहा, अल्लाह के रसूल शराब हराम, अल्लाह के रसूल जुआ हराम, इसमें तो प्रॉफिट है, इसमें नफा है। अरे शराब पिए तो ताकत भी आती है, थोड़ी हिम्मत भी आती है, हौसला भी बुलंद होता है। तो शराब में नफा है, शराब में नफा है, जुआ में नफा है, और अल्लाह के रसूल आपने हराम कर दिया। हमारे नबी ने दोनों हाथ उठाकर कहा, अल्लाह अल्लाह ये कहते हैं इसमें नफा है फिर हराम। फौरन आयत करीमा उतरी, वह इस्मुहुमा अकबरु मिन नफईहिमा। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि नफा नहीं है, अल्लाह ने कहा नफा है मगर नुकसान ज्यादा है। और अल्लाह ने कहा हमारा कानून है नफा कम हो नुकसान ज्यादा हो वो चीज हराम हो जाती है। तो अब मेरे को फतवा देने की जरूरत नहीं है, हर एक अपने बारे में सोचे कि मेरा व्हाट्सएप मेरा फेसबुक इसमें नफा या नुकसान, इसमें नफा या नुकसान। कोई फतवा पूछने की जरूरत नहीं है, अपने दिल से फतवा पूछो। अगर इसमें नुकसान ज्यादा है, 24 घंटे में मेरा गुनाह इसमें ज्यादा होता है और नफा कम होता है, तो समझ ले कि तेरे वास्ते ये हराम है। और अगर इसमें नफा ही नफा है तो इससे बढ़ के हलाल चीज़ कोई नहीं है। अल्लाह हमको समझने की तौफीक अता फरमाए। खैर बात थोड़ी लंबी हो गई, बात ये कर रहा था कि एक गुनाह तो ये है कि अल्लाह को छोड़कर किसी और से मांगने वाला बड़ी बड़ी रातों में भी उसकी मगफिरत नहीं होती। तो भाई सब इरादा करते हो ना इंशाल्लाह, किससे मांगने का बोलो, बोलो बोलो साथ में बोलो किससे मांगने का। अच्छा नंबर दो में बता दो फिर बात खत्म कर दो, नंबर तीन का भी बात करेंगे इंशाल्लाह। नंबर दो का गुनहगार वो है, सुन लो, नंबर दो का गुनहगार वो है जिसके दिल में हसद हो। हे भाई जिसके दिल में जेलेसी, नहीं मगफिरत नहीं होती उसकी, रोजे लंबे होंगे और ये हसद है ना। हजरत हकीमुल उम्मत हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, सबसे बड़ा दिल का गुनाह अगर कोई है तो जलन है। यही जलन जो है दूसरा गुनाह पैदा करती है, आपको गुस्सा आता है भाई, आपको गुस्सा आता का फिर यही जलन जो है अंदर दिल में इंतकाम रिवेंज कीना कपट को पैदा करता। कहा हसद वाली बीमारी जेलेसी खत्म कर दे, अल्लाह तबारक व ताला तेरे दिल को साफ और पाक बना देगा। और आज हो रहे क्या हसद है कि नहीं बोलो ना, है ना आज किस किसी को, बल्कि हम लोगों का तो ऐसा हाल हो गया अंदर से इतने गंदे हो गए, किसी का नुकसान होता है तो हमको अच्छा लगता है। हमको खबर मिले ना उसकी दुकान चल गई, उसका मकान में ऐसा हो गया, तो उस वक्त तो कहेगा अरे बहुत बहुत, अंदर अंदर दिल में सोता गया तो थोड़ा और होता तो अच्छा होता। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए मेरे प्यारों, हमारे दिल में जलन बहुत ज़्यादा जलन बहुत। मैं एक बात बता दूँ भाई, टाइम है ना मुफ्ती साहब, मैं जल्दी जल्दी एक बात बता दूँ आपको, सुनने जैसी बात है, यानी अंदाज़ा लगाओ कि दिल कितना साफ होना चाहिए। आपने एक सहाबी का नाम सुना होगा हज़रत मुआविया, जल्दी जल्दी बताओ क्या नाम, हज़रत मुआविया। कि उस वक्त की बात है जब हजरत मुआविया हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे, माशाल्लाह बिल्कुल जवान थे, खूबसूरत थे हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु। एक मर्तबा हमारे नबी ने हजरत मुआविया को बुलाया, कहा मुआविया, ए मुआविया, वो गस्सान एक जगह है गस्सान, वहाँ का शहजादा आने वाला है, मदीना आने वाला है। कहाँ पर आने वाला, गस्सान से आ रहा है। और कहाँ आ रहा है, लेकिन उसने वहीं से गस्सान से हमारे नबी को खबर भेज दी, मैं मुसलमान नहीं और मुसलमान होने वाला भी नहीं, लेकिन मैं मदीने से पास होने वाला हूँ, मैं मदीने में मुलाकात करने भी नहीं आऊँगा, मैं सिर्फ मदीने से पास होने वाला हूँ, लेकिन आपके लिए प्रेजेंट लेके आ रहा हूँ, आप किसी भी अपने खादिम को भेजना, मैं वो प्रेजेंट उसके हवाले कर दूंगा, आप उसे कबूल कर लेना। अच्छा सच बताओ हमारे नबी को कोई प्रेजेंट की ज़रूरत थी, कोई हदिये की कोई तोहफे? लेकिन हमारे नबी ने सोचा मैं ईमान वाले अखलाक बताऊंगा, कबूल करूंगा, हो सकता है इस बहाने अल्लाह उसको ईमान से माला माल कर देगा। तो हमारे नबी ने हजरत मुआविया को कहा कि देखो देखो, उस ज़माने में घड़ी वड़ी तो नहीं थी, कहा मुझे अंदाज़ा है कि गस्सान का शहजादा भी पहुँचने वाला है, थोड़ी देर में पहुँचेगा, जाओ मुआविया जाओ, मुआविया जाओ। और इसलिए वो अंदर तो आने वाला नहीं, वो तो बाईपास मदीने से बाईपास हो रहा, तो कहा कि मुआविया जाओ और देखो वो जो भी तोहफा दे वो लेकर आ जाना। हजरत मुआविया गए, ऐसी चिलचिलाती धूप, ऐसी गर्मी, हजरत मुआविया कहते मैं भूखा मैं प्यासा, अब मैं खड़ा, वो आ नहीं रहा, वो आ नहीं रहा, आ नहीं। हजरत मुआविया कहते घंटे खड़े रहा लेकिन एक बार भी दिल में ख्याल नहीं आया कि वापस चला जाऊं, इसलिए कि मैंने सोच लिया मेरे नबी ने हुक्म दिया है, अब या तो वापस जाऊंगा तो मेरा ईमान खतरे में चला जाएगा, इसलिए यही रहूंगा। हजरत मुआविया ऐसी चिलचिलाती धूप में, इसने में तो आया भाई, घंटे गुजर गए, आया वो गस्सान का शहजादा आया, अब उसके साथ नाचने वाले ढोल बाजे बड़ा लश्कर जाहो जलाल, हाथी है घोड़े है ऊंट है सब जा रहे। ये हजरत मुआविया दौड़ते दौड़ते गए गस्सान के शहजादे को, ठहर मोहम्मद मोहम्मद मेरे नबी ने मुझे भेजा है। तो शहजादा था, पैसा था, कहा तू कौन, तो कहा मैं गुलाम उनका गुलाम, मैं मोहम्मद का सर्वेंट हूँ, गुलाम हूँ नौकर हूँ, वो सिर्फ मैं, वो क्या तोहफा तुमने भेजा है वो मुझे दे दो। तो तू शहजादा था ना, कहा मेरे पीछे पीछे चलो, मेरे पीछे चलो, मांगना नहीं
जब मेरे जी में आएगा तो दूंगा, मेरे पीछे चलो। अब हजरत मुआविया कहते हैं वो मुझे पीछे लेकर चला और उन लोगों ने दरमियान में खाना खाया, तो ये कहते हैं हजरत मुआविया कहते हैं मैंने कहा मुझे भी बहुत भूख लगी है और तू कितना दूर मुझे लेकर आया, मुझे कम से कम थोड़ा खाना दे दे। तो वो गस्सान का शहजादा क्या कहता, ए ये बादशाहों का खाना है और तू तो मोहम्मद का गुलाम है, तू तो मोहम्मद का गुलाम है, कहा पानी दे दे। कहा नहीं, ये बादशाहों का बर्तन का पानी है और तू तो मोहम्मद का गुलाम है। अरे हजरत मुआविया कहते मेरे पांव इतने जल रहे थे, मैंने कहा एक जूता तो दे दे, मैं तेरे पीछे दौड़ता रहूंगा, मुझे कम से कम जूता तो दे दे। कहा नहीं, हमारे यहाँ पे जितने जूते हैं ये शाही जूते हैं और तू मोहम्मद का गुलाम। तो आखिर में हजरत मुआविया ने कहा मेरे को एक सवारी पे बिठा देना, एक सवारी पे बिठा दे, इसलिए कि इतना दूर तू लेकर आया। कहा ये शाही सवारी है, इसमें मोहम्मद का गुलाम नहीं बैठ सकता। मालूम नहीं कितने किलोमीटर दौड़ाया होगा हजरत मुआविया को। फिर उसने वो तोहफा दे दिया, हजरत मुआविया वो तोहफा लेके वापस दौड़े दौड़े आए, पूरे पाँव जल चुके थे, हजरत मुआविया पसीने में कपड़े फटे हुए, रोते रोते हमारे नबी के पास आए। जब हमारे नबी ने हालत देखी और सुना तो कहा मुआविया नहीं लेता हदिया नहीं लेता, अरे रास्ते में से वापस आ जाता, क्या जरूरी था क्या हम उसका हदिया लेते। हजरत मुआविया ने कहा आपके लिए जरूरी नहीं था, मेरे ईमान बचाने के लिए जरूरी था, इसलिए आपने मुझे कहा था लेकर आना, मुआविया जान दे देता, मैं मर जाता, मगर आपके हुक्म को कभी नहीं तोड़ता। खैर हजरत मुआविया लेकर आ गए। अब उसके बाद हजरत अबू बकर का जमाना, हजरत उमर का जमाना, हजरत उस्मान का जमाना, हजरत अली का जमाना, हजरत हसन का जमाना, फिर हजरत मुआविया अमीरुल मोमिनीन बने। बोलो कितने साल हो गए होंगे हजरत मुआविया अमीरुल मोमिनीन बने। एक दिन हजरत मुआविया दोपहर का वक्त है, किसी ने आकर कहा अमीरुल मोमिनीन मुआविया गस्सान पे हमला हुआ और सारे गस्सान के लोगों को, 6,000 गस्सान के लोगों को कैदी बना के लाया गया है और सारा माल और दौलत आ गया है। हजरत मुआविया अपने कमरे से बाहर निकले, देखा कि गस्सान के 6,000 आदमी है, हाथ में हथकड़ियां हैं, पांव में बेड़ियां हैं, सब लाइन में खड़े। मुआविया पहचान गए वो शहजादा भी खड़ा है, वो शहजादा भी। हजरत मुआविया करीब में गए, कहा कि पहचाना मुझे पहचाना, तो कहा आप अमीरुल मोमिनीन हैं भाई अमीर। कहा नहीं, इससे पहले मैं क्या था। कहा मुझे नहीं मालूम आप अमीर, वो उसको थोड़ी याद, अब तो शक्ल भी बदल गई होगी। हजरत मुआविया अमीर। तो हजरत मुआविया ने कहा कि इसके हाथ में जो हथकड़ियाँ और पाँव छोड़ दो। और हजरत मुआविया ने अपने दरबारियों को कहा कि जो कमरे में मैं आराम करता हूँ उस कमरे में इनको लेकर जाओ, और शाही खाना खिलाना, शाही गुसल खाने में रहेगा और वहीं पर। अब हजरत मुआविया, ये मामला होता था कि रात के अंधेरे में उसकी आँख खुलती थी तो मुआविया उसके पाँव दबा रहे होते थे। एक महीना हजरत मुआविया ने अपने पास रखा। एक महीने के बाद ये एक दिन बाहर निकला, कहा अमीरुल मोमिनीन आप मेरी क्यों इतनी खिदमत करते हो, आप आखिर हो कौन, आप अमीरुल मोमिनीन है ये तो मुझे मालूम है, इस वक्त पूरी हुकूमत 65 लाख मुरब्बा मील पे आप अकेले हुकूमत करते, लेकिन आप रात को मेरे पांव दबाते, आप मेरे को इतना अच्छा खाना खिलाते। अरे मैं मुसलमान नहीं हूं, मैं मुजरिम हूं, मेरे हाथ में कड़िया, पांव में बेड़िया, मुझे कहीं फेंक देते, ये मुआविया ऐसा क्यों करते। हजरत मुआविया ने क्या जवाब दिया, मुआविया ने कहा तुम पूछते हो मैं कौन हूं, मैं मोहम्मद का गुलाम हूं, वही मोहम्मद का गुलाम हूं जिसको तुमने बहुत दौड़ाया था, बहुत दौड़ा। कहा याद करो वो जमाना, याद करो मेरे पांव में जूते नहीं थे, तुमने कहा था तुम मोहम्मद का गुलाम है, मैं तुम्हें जूते नहीं दे सकता, मैंने पानी मांगा था तुमने पानी नहीं दिया, मैंने खाना मांगा तुमने खाना नहीं दिया, हर जगह तुम्हारा जवाब था मोहम्मद का गुलाम, अल्लाह की कसम आज भी वही जवाब है, मैं मोहम्मद का गुलाम हूं। तो वो कहता अब घबराया, कहा नहीं जो सजा देना है मुझे दे दो। कहा सजा नहीं दूंगा, सजा नहीं दूंगा, क्योंकि मैंने कुरान पाक में मेरे नबी पर एक आयत उतरी है जिसमें अल्लाह ने दो बातें कही है कि अगर कोई दुश्मन तुझे सताए तो सब्र कर लेना, और जब तुझे कंट्रोल मिले तो माफ कर देना, समझ ले कि अल्लाह ने तुझे जन्नती बना दिया है। उन्होंने हजरत मुआविया ने आयत पढ़ी, 25वें पारे की आयत पढ़ी, अल्लाह ने फरमाया वलमन सबर व गफर इन ज़ालिका लमिन अज़्मिल उमूर। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता जब दुश्मनों ने सताया तूने सब्र कर लिया, आज अल्लाह ने तुझे पावर दे दिया, तूने माफ कर दिया, इन मुफस्सिरीन ने बड़े तर्जमे किए जिसमें यह तर्जमा किया तू हौसला बताता है, अल्लाह भी जन्नतुल फिरदौस हौसले वालों की जन्नत तुझे अता करता है। तो हजरत मुआविया ने यह कहा तो वो गस्सान का शहजादा आया, कहा मुआविया मुझे जो सजा देना है दे दे, मगर अपना हाथ बढ़ा दे, मैं ईमान कबूल करना चाहता हूँ, मैं ईमान कबूल करना चाहता हूँ, लेकिन एक बात है मेरे साथ 6,000 थे बाकी का क्या हाल है। हजरत मुआविया ने कहा तू इनका सबका आका है,
जब तेरे साथ मैं अच्छा मामला करता हूं, आजा बाहर आजा, सारे मेहमान खानों में वही नजर आ रहे हैं, सबके साथ यही मामला हो रहा है जो तेरे साथ हो रहा। वो गस्सान का शहजादा बाहर गया, कामे ने ईमान कबूल कर लिया, वो 6,000 ने एक साथ में आवाज लगाई, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। और वो गस्सान का शहजादा कहता, मैं कसम खाकर कहता, काश मैं मोहम्मद को मदीने में मिलने आया होता। जब मोहम्मद के गुलाम का यह हाल है, तो मोहम्मद का क्या हाल होगा सल्लल्लाहु। मेरे दोस्तों, ये हिम्मत हमारे अंदर भी आ जावे तो भाई, जब हुआ हुआ, सबर कर लिया, आज अल्लाह ने पावर दिया, माफ कर दे ना, माफ कर दे। आज मेरे दोस्तों, हम लोग तो दिल में जलन लेके चल रहे, आज माफ करना। अभी तो कौन सा रोजा आपका, 3रा रोजा, आज ही ये मैं चेतावनी समझो मैं आपको दे रहा हूं। हमारे रोजे कितने ऐसे जिनके बर्बाद हो जाते, रोजे कैसे बर्बाद होते मैं आपको बताऊं। हमारे पास मोबाइल हाँ या नहीं, अरे है तो हाँ बोलो ना, हाँ, ये इसकी घंटी बजती है ना, हम उठाते, आप गौर करना, हम उसको पूछेंगे कैसा है रोजा है, अल्हम्दुलिल्लाह, तुम्हारा भी रोजा है, हाँ, सहरी इफ्तारी, अल्हम्दुलिल्लाह, सीधे तीसरे आदमी की बात शुरू होगी, अय्यूब भाई का क्या हुआ, अब्दुल्ला भाई का क्या हुआ, अब्दुलरहमान भाई का क्या हुआ, उसका क्या हुआ, गीबत शुरू, पीठ पीछे बुराई। रोजे सुनो, मोबाइल का बटन बंद होने से पहले अल्लाह रोजे का बटन बंद कर देता है। इसीलिए अल्लाह ने, हमारे नबी ने कहा, बहुत सारे रोजेदार ऐसे हैं जो भूखे और प्यासे हैं मगर उनका रोजा। तो हमारे नबी पाक को पूछा गया, किसका रोजा नहीं होता, फरमाया अलगीबतु तुफसिदु अस्सियाम, फरमाया जिसने पीठ पीछे राई के दाने के बराबर किसी की बुराई की, उसी बुराई पर अल्लाह उसके गुनाह को, अल्लाह उसके रोजे को बर्बाद कर देता है। तो मेरे प्यारो, ये हसद, फिर गुस्सा, फिर गीबत, फिर कीना, अदावत, भाई सब तौबा करोगे नहीं इंशाल्लाह। हद से तय कर लो, पीठ पीछे किसी की बुराई कोई करे भी, कोई होता है आपके सामने शुरू हो जाएगा, ए तने खबर के नहीं खबर, ए अब्दुल्ला भाई ना बारा मकतर है वो, जैसे आप उसके मुंह पे हाथ रख दो, बस बस मैं रोजेदार, मैं रोजेदार, फिर भी अगर वो करे ना तो इतना कह दो, मैं जा रहा हूं यहां से, हदीस में लिखा है तू जाएगा, तेरा पहला कदम अल्लाह जन्नत में पहुंचा देगा। करेंगे, बोलो करेंगे इंशाल्लाह। आज से बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, हम ये तय कर ले पूरा रमजान का महीना, पीठ पीछे हम किसी की बुराई नहीं करेंगे इंशाल्लाह, रोज़ा कबूल हो जाएगा। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, तो ये दो गुनाह से अल्लाह हमको बचने की तौफीक अता फरमाए। और मैं यहाँ मस्जिद अनीसुल इस्लाम में आया हूँ और बहुत सालों से आ रहा हूँ, मैं हमारे भाई हज़रत मुफ्ती फलाही साहब का, हज़रत मौलाना शोएब साहब का, आप तमाम का दिलो जान से शुक्रिया अदा करता हूँ, यहाँ के तमाम जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला आपके जान में माल में खूब बरकत अता फरमाए। अभी इफ्तारी का वक्त करीब है, हमारी दुआएँ कबूल होगी। इफ्तारी से पहले जो बंदा दुआ मांगता है, और इतने बड़े बड़े लंबे रोजा रखने वाले, इसमें कोई तो अल्लाह का वली होगा, आज आमीन कहेगा और अल्लाह उसके गुनाहों को माफ करेगा। लेकिन इससे पहले मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करूं कि बार बार यहां आने का मौका मिलता है और मस्जिद में बयान का मौका आप लोग देते हैं। अल्लाह आपको दोनों जहां में बेहतरीन बदला अता फरमाए। तमाम मस्तूरात जो रिसीवर पर सुनती है, उनका भी मैं बहुत दिलो जान से शुक्रिया अदा करता। और सबसे बड़ी आपको खुश करने वाली बात, जो आपके हक में इंशाल्लाह जन्नत में बहुत बड़ा पैमाना होगा, मुझे बड़ी खुशी होती मेरे प्यारो। हमारे यहाँ तो चूंकि खाने पीने का माहौल ऐसा लगा हुआ है कि खाना न मिले वो हमको आज तक समझ में ही नहीं आया भाई, खाना न मिले वो हमको आज तक समझ। जैसे मैं आपको बताऊं, अभी बम्बई में बारिश हुई, जो हम सुनते थे कि बम्बई में बहुत बारिश है, बहुत बारिश है, बहुत लेकिन अब जब मुझे एयरपोर्ट आना था और एयरपोर्ट के पास भी पानी सारा भरा हुआ था, तो समझ में आया कि पानी भरना किसको कहते हैं और आदमी कितनी परेशानी से पहुँचता है। तो मेरे प्यारों, हम लोगों को नहीं मालूम कि गरीबी क्या होती है, खाना क्या होता है, जिसको खाना नहीं मिलता वो क्या होता। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता, अल्हम्दुलिल्लाह गुज़श्ता साल जब कुर्बानी का मौका आया, लास्ट ईयर 318 कुर्बानी आपकी तरफ से पहुंची है। आप सच बताओ, जिनके पेट में वो गोश गया होगा, जिन्होंने जमाने से देखा ना होगा, वो जो दुआ निकली होगी ना, वो डायरेक्ट अल्लाह के पास पहुंची होगी। तो अल्लाह ताला आप सबकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए। अभी भी इफ्तारी प्रोजेक्ट आया तो 200 अल्हम्दुलिल्लाह पैकेट्स तैयार होकर ऐसे गरीब में, यानी अगर आप देखें, आप तो वैसे फोटो देखते होंगे लेकिन फोटो का देखना अलग होता है, शनिदा के बुअत मानिंदा दीदा वो एक अलग होता है, लेकिन आप अगर अपनी आंखों से देखें कैसे बेचारी औरतें, बच्चे, बेवा, यतीम, लाचार, मजबूर लाइन में खड़े होते और आपके इफ्तारी के पैकेट को लेकर ऐसा समझते जैसे, एक भाई ने मुझे कहा मौना इफ्तारी का पैकेट नहीं दिया, आज ही हमारा ईद का दिन शुरू हो गया। तो मेरे प्यारो, या अल्लाह आपको जजाए खैर अता फरमाए। मैं आप तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता। अभी तो
किसी और मदरसे का ऐलान हुआ है, लेकिन रात को, अभी तो जिस मदरसे का ऐलान हुआ उसके लिए आप पूरा पूरा सपोर्ट करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन रात को हमारा मदरसा फैज़े सुलेमानी जो मोटी नरोली में, जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह 400 बच्चे पढ़ते हैं, और अब तो मेरे को कहने की ज़रूरत नहीं, इसलिए कि यहाँ बहुत सारे ऐसे बैठे जो वहाँ पर आए हैं और आकर गए हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग बहुत ज़्यादा हिफ्ज़ स्पॉन्सर करते हो, अल्लाह ये जो हिफ्ज़ का स्पॉन्सर करना है ना, अल्लाह की कसम ये इतना बड़ा सवाब है, इतना बड़ा सवाब है हिफ्ज़ का स्पॉन्सर करना, क्योंकि हदीस पाक में लिखा है एक हाफिज़ का कयामत में यूं खड़ा होगा और अल्लाह उसको जहन्नम के पास, यानी जहन्नम में नहीं, जहन्नम के पास ले जाएंगे, और अल्लाह कहेंगे, वो हाफिज कहेगा अल्लाह ए मेरे को जहन्नम के पास, अल्लाह ताला कहेंगे ये जहन्नम में जितने जल रहे इसमें किसी को पहचानता है, तो कहेगा हाँ अल्लाह उसको पहचानता, वो मेरा चाचा है, अरे उसको पहचानता, वो ब्लैकबर्न में ही रहता था, अल्लाह कहेंगे ए हाफिज बंदा तेरे सीने में कुरान है, आज जिसकी तरफ इशारा करता जाएगा बगैर हिसाब किताब उसे भी जन्नत में पहुंचा दूंगा। तो मेरे दोस्तों आप लोगों ने बहुत सारे हिफ्ज स्पॉन्सर किए हैं, हमारा मोटी नरोली का मदरसा, फिर हमारे दूसरे देवलघाट में चलने वाला मदरसा, ओडिशा में चलने वाला मदरसा, और भी बहुत जगहों पर हमारे जंगलों में मकातिब चलते हैं, और सबसे बड़ा काम जिसका मैं आपके सामने जिक्र करना चाहता हूँ और इसी पर हम दुआ करेंगे, एक साल हमें पूरा हुआ, हमने डिजेबल और हैंडीकैप का जो मदरसा शुरू किया बिल्कुल बड़ोडा में हाईवे पर, भाई बड़ोडा तो सुना होगा ना, जिसको वडोदरा भी बोलते हैं, बड़ोडा भी बोलते हैं, बिल्कुल ऑन हाईवे, और यहाँ कुछ भाई बैठे हैं जिन्होंने आकर वहाँ पर मुआयना किया, हमको सिर्फ एक साल हुआ, अभी तो हमारे वो किराए की जगह है, रेंट पे जगह है, और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग भी बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, 21 बच्चों ने जो हैंडीकैप थे और डिजेबल थे, माजूर थे, हमने वो मदरसे का नाम रखा है दारुल आफिया, जिसमें दीन की तालीम भी हो रही, दुनिया की तालीम भी हो रही, और उनको आँखों का चश्मा बनाना, आँखों का चेक करना, वो हुनर भी उनको सिखाया जाता है, कंप्यूटर भी सिखाया जाता है, यानी ऐसे ऐसे बच्चे, उसमें कुछ बच्चे ऐसे थे जिन्होंने किसी जमाने में हिफ्ज़ किया था, अभी बड़े हो गए, अब माजूर है, वो रास्ते में ये बड़ोडा के स्टेशन पे और अहमदाबाद के रेलवे स्टेशन पे भीख मांगते थे, अल्हम्दुलिल्लाह 21 बच्चों ने हमारे पास रहे, खाना पीना, और आपको बड़ी खुशी होगी 4 बच्चे उसमें हाफिज़े कुरान हो गए, और हमने सूरत में, बड़ोडा में था लेकिन हमने सूरत में भी एक प्रोग्राम रखा ताकि वहाँ के लोग देखें, और 4 बच्चों को अल्लाह ने हाफिज बनाया। मैंने कहा अल्लाह ने हमको आँख दी है, कान दिया है, हाथ दिया, पाँव दिया, लेकिन अल्लाह जिससे काम लेना चाहे उसको कौन रोक सकता, अल्लाह ने ऐसे 4 बच्चों को हाफिज कुरान बनाया। मैं आप तमाम से और माँ बहनों से जो सुन रहे बहुत दिल की अपील करूँगा, अब तक हम किराए की जगह पर है और 21 बच्चे हैं, हमारा इरादा बहुत आगे बढ़ने का है, लेकिन इसी वजह से थोड़ा हम आगे पीछे हो जाते, मोटी नरोली को भी संभालना, दूसरे जंगल के मकातिब को संभालना, फिर यहाँ संभालना, फिर महाराष्ट्र में संभालना, फिर उसके बाद में ये दारुल आफिया जो डिजेबल और हैंडीकैप बच्चों का मदरसा उसको संभालना। आप तमाम से अल्लाह का वास्ता देकर कहूँगा कि बहुत मोहब्बत के साथ आपकी ज़कात, सदका, फितरा, फिदिया, जो भी हो सके आप पहुँचाने की कोशिश करें, अल्लाह ताला आपके जान में, माल में, ईमान में खूब बरकत अता फरमाए। रात को तो इंशाल्लाह ये जो मैंने बात कही उसका चंदा होगा, कलेक्शन होगा, अनाउंस भी होगा, लेकिन पूरा महीना हमारे भाई मुफ्ती साहब भी यहाँ मौजूद है, हमारे मौलाना शोएब साहब भी यहाँ मौजूद है, आप जिनको भी चाहे पूरे महीने में जब चाहे जैसे चाहे पहुँचाए, एक ही दुआ करूँगा और तो क्या कहूँगा, एक दुआ करूँगा जो हदीस पाक में है कि जो इस तरीके से सदका खैरात करता है कयामत में जब गर्मी लगेगी और पानी पानी करता होगा उस वक्त अल्लाह सदका खैरात करने वाले को कहेगा आजा आगे आजा, और हमारे नबी के मुबारक हाथों से जामे कौसर नसीब होगा। अल्लाह वो दिन हम सबको नसीब फरमाए। अल्लाह